कि ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो कि आपके कफ को पूरी तरीके से बाहर निकाल देगी, या आपको किसी प्रकार की रेस्पिरेटरी ट्रैक का कोई इन्फेक्शन या तकलीफ़, यानी कि गले में दुखना, बहुत ज़्यादा खांसी, सर्दी, जुकाम, बलगम की समस्या, इन सब से छुटकारा मिल जाएगा। तो दवाई का नाम है दोस्तों जस्टिस या एथाटोटा। ये 30 पावर में आप लेके आएंगे। अगर आप थोड़ा सा नाम ऐसा है कि आप नहीं समझ पा रहे हैं अगर, तो हम इसकी पिक्चर लगा के देंगे दोस्तों। ये जो पिक्चर है इसको आप अच्छे से देख लीजिए। ये आपको लेके आनी है 30 पावर में लेके आनी है। सुबह दोपहर शाम इसकी 2-2 बूंद या 3-3 बूंद आप सीधे अपनी ज़ुबान पे लेंगे। याद रहे कि 10 मिनट पहले और 10 मिनट बाद तक कुछ ना खाएंगे। अगर इस दवाई को भूखे पेट लेंगे तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है और बहुत अच्छे से काम करेगी। खाना खाने के बाद भी ले सकते हैं, पर कोशिश करें कि खाना खाने के पहले ले लेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा होगा दोस्तों।